बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम आपको कफ की कटिंग और स्टिचिंग करना सिखाएंगे। सबसे पहले हमने स्लीव को कट कर लिया है। अब हम यहाँ पर इस तरह से मार्क करेंगे और यहाँ से इसको कट करेंगे इस तरह से। हमारे स्लीव की लेंथ 14 इंच है और इसकी विड्थ 10 इंच और दरमियान से इसकी 9 इंच। अब हमने कफ वाला फैब्रिक लिया है और ये फैब्रिक हमारा 4 फोल्ड है इस तरह से। इसकी लेंथ हमने 8 इंच रखी है और इसकी विड्थ 6 इंच रखी है इस तरह से। अब हमने कप वाला फैब्रिक लिया है, उसको हम तीनों साइड से स्टिच करेंगे। हम यहाँ से इतना सा फैब्रिक छोड़कर फिर इसको स्टिच करेंगे यहाँ से इस तरह से। हमने जैसे इस तरह से थोड़ा सा गैप दिया था, यहाँ पर भी हम इसी तरीके से यहाँ तक स्टिच करेंगे इसको। अब हम दूसरी साइड इस तरह से फोल्ड करेंगे इस तरह से। अब हम इसको प्रेस करेंगे इस तरह से। हमने इसको प्रेस कर लिया है। अब हमने स्लीव का नीचे वाला साइड लिया है, उसको हम यहाँ से स्टिच करेंगे। अब हम इसको इस तरह से, अब हम धागे को इस तरह से खींचते जाएंगे और चुन्नट डालते जाएंगे। इस तरह से हमने जो गैप दिया था यहाँ पर, अब हम इसको यहाँ से रखेंगे कफ वाली साइड को और इसको स्टिच करेंगे यहाँ से। अब हम चुन्नट को कफ वाली साइड के इक्वल करते जाएंगे और इसको स्टिच करते जाएंगे इस तरह से। इस तरह से हमने कफ को स्टिच कर लिया है इसके साथ इस तरह से। अब हम इस वाली साइड को यहाँ से इस तरह से फोल्ड करेंगे, यहाँ से इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसको स्टिच करेंगे। इस तरह से हमने इसको यहाँ से स्टिच कर लिया है। अब हम स्लीव को साइड से स्टिच करेंगे। हम इसको कफ के ऊपर वाली साइड से स्टिच करेंगे यहाँ से। इस तरह से हमने इसको स्टिच कर लिया है। अब हमने कुछ पर्स लिए हैं, उनको इस तरह से हम इसके ऊपर हैंड स्टिच करेंगे इस तरह से। और ये हमने कुछ बटन लिए हैं, हम इनको इसके नीचे वाली साइड पर स्टिच करके यहाँ पर इस तरह से, और कुछ पर्स को यहाँ पर हैंड स्टिच करेंगे। इस तरह से हमारी स्लीव बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स। अल्लाह हाफिज़।